अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये मदीना शरीफ में लाइव छोटी सी बच्ची खजूरों का नजराना हुजूर के रोज़े के सामने पेश कर। सब एक बार माशाल्लाह कह दीजिएगा। माशाल्लाह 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 شكرا الله يجعل الصدقة माशाल्लाह माशाल्लाह जिसको वीडियो ये अच्छी लगी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। माशाल्लाह वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और दुरूद इस्लाम का नज़राना पेश कीजिए। ये रोज़ा रसूल के सामने माशाल्लाह।